देखिए मेरे भाई, कोई भी चीज़ है उसको बनाने के लिए कितनी मेहनत लगती है। आप भाई ये पहले वीडियो देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें यार। देखिए ये स्पीड करके आप भाइयों को दिखा रहे हैं, कोई भी कोई प्रोजेक्ट है उसको बनाने के पीछे कितनी मेहनत लगती है और कितना वक्त लगता है। जब तैयार हो जाएगी कैसे लगेगी, आप भाई ये पहले वीडियो देखें यार। क्यों मेरे भाई, कितनी स्पीड पे काम हो रहा है और कितनी बड़ी तादाद में ये कोई प्रोजेक्ट वगैरह बना रहे हैं, क्या इसके अंदर होगा आप भाइयों को भी आगे जाके पता चल जाएगा। सबसे पहले ये वीडियो देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे भाई।